इनकी आवाज से इनको पहचान सकते हैं। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई, ये कहाँ फंस गया भाई मैं। जिसने भी सही पहचान लिया है वो चैनल को सब्सक्राइब करे। अब इस वाले आवाज को जिसने भी इनको सही पहचान लिया था वो वीडियो को लाइक करके बताओ। अब छींक टपाक डमडम, छींक टपाक डमडम। जिसने भी सही पहचान लिया वो कमेंट में बताओ।